दोस्तों अगर आपके स्नैक ऐप के ऊपर ये मसला आ रहा है, आप कोड लगाते हो, ये कोड आप लगाते हो और आपने बाइंड नाउ पर क्लिक करते हो और अगर आपका ये ऑप्शन आता है बाइंडिंग फेल्ड, तो आपने इसको कैसे सोल्व करना है मैंने 1 मिनट के अंदर इसको सोल्व कर लिया है। अगर आप भी करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर लें और फॉलो पर क्लिक करके आपने हमारी आईडी को फॉलो लाजमी कर लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने यूट्यूब पर आना है, यूट्यूब पर आपने सर्च कर लेना है जुबैर टेक। जैसे आप यूट्यूब पे जुबैर टेक चैनल को सर्च करेंगे तो आपको ये चैनल टॉप पर देखने को मिलेगा। तो आपने इस चैनल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद पहले तो आपने इस